Khalid, by thanking the makhluk. So if you don't thank the people who made a difference, we are not thanking Allah. So heartily, many, many congratulations and aapko bahut bahut shukr. वार्षिकोत्सव कार्यक्रम माते सदर्भली नमोटी आसक सैयद शहबुद्दीन वसानीवरे एस जी एम बेस्कॉम नमी भाला आत्मीय स्न वे कार्यक्षमते मत जनाब नसीर अहमद पुरसभा सदस्य विशेषवा सन्मान के पात्र ग्राजुएशन प्रीतिया व्यार्थी स्नितरे निज कूड़ा बहुत वे सदर्भ इवतु मुस्लिम ग्राजुएशन ट्रस्ट बहला वर्ष
ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಮುದಾಯದಲ್ಲಿ ಯಾರು ರಾಜೇಶ ತಗೊಳ್ತಾರೆ ಅವರನ್ನು ಕರೆದು ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡಿ ಅವರ ಮುಂದಿನ ವಿದ್ಯಾಭ್ಯಾಸಕ್ಕೆ ಉತ್ತೇಜನ ಕೊಡುವ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಬಹಳ ಒಳ್ಳೆಯ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನಿಜ ಕೂಡ ಈ ಒಂದು ನಗರದಲ್ಲಿ ಬಹುಶಃ ಕೋಲಾರ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಈ ರೀತಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾಡತಕ್ಕಂತದ್ದು ಬಂಗಾರಪಡೆ ಮೊದಲು ಅಂತ ನಾನಾದರೂ ಭಾವಿಸುತ್ತೇನೆ ಯಾಕೆಂದ್ರೆ ಈ ಟ್ರಸ್ಟ್ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಸ್ನೇಹಿತರು ಕೂಡ ಬಹಳ ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ಶ್ರದ್ಧೆಯಿಂದ ಮಾಡಿ ಯಾರ್ಯಾರು ನಮ್ಮ ಸಮುದಾಯದಲ್ಲಿ ಗ್ರಾಜೇಶ ತಗೊಂಡು ಬರ್ತಾರೆ ಅಂತವರಿಗೆ ಕರೆದು ಇಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಈ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಒಳ್ಳೊಳ್ಳೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡಬೇಕು ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಮುಂದುವರಿಬೇಕು ಉತ್ತಮ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಮಾರ್ಗಸೂಚಿ ಕೊಡತಕ್ಕಂತದ್ದು ಬಹಳ ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸ ನಾನಾದರೂ ಭಾವಿಸುತ್ತೇನೆ ಈ ಮೈನಾರಿಟಿ ಕಾರ್ಪೊರೇಷನ್ ಗೆ ವಿಶೇಷ ಅನುದಾನವನ್ನು ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದರು ಈ ಸರ್ಕಾರ ಬಂದ ಮೇಲೆ ಮೈನಾರಿಟಿ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಗೆ ಎಷ್ಟು ಗೊತ್ತ ಗ್ರಾಂಟ್ ಕೇವಲ 3% ಬರೀ 3% ಅದು ಕೂಡ ಮೇಂಟೆನೆನ್ಸ್ ಗೆ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಸರ್ಕಾರ ಇದ್ದಾಗ ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ ಮೈನಾರಿಟಿ ಹೆಣ್ಣುಮಕ್ಕಳು ಆಸ್ತಿ ಕಟ್ಟಬೇಕು ಅಂದಾಗ ಮಂಜೂರು ಮಾಡಿಸಿ ಇವತ್ತು ಮೈನಾರಿಟಿ ಆಸ್ಪತ್ರೆ ಕೂಡ ನಿರ್ಮಾಣ ಮಾಡ್ಕೊಟ್ಟೆ ಅನೇಕ ಜನ ಮಕ್ಕಳು ಇವತ್ತು ಮೈನಾರಿಟಿ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಭ್ಯಾಸ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ನಮಗೂ ಇಚ್ಛಾಶಕ್ತಿ ಇದೆ ಇವತ್ತು ನಗರ ವ್ಯಾಪ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲಿ ಮುಸ್ಲಿಂ ಬಾಂಧವರು ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ವಾಸ ಮಾಡ್ತಾರೋ ಆ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಕೂಡ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಮಾಡುವ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ ಇಲ್ವಾ ಇರಬಹುದು ಇನ್ನೂ ಕೆಲವು ಬಾಕಿ ಇರಬಹುದು ನಾನು ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಲಿಲ್ಲ ಆದರೂ ಕೂಡ ಅಂತ ಹಂತವಾಗಿ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ಕೆಲಸ ಬಾಕಿ ಇದೆಯೋ ಎಲ್ಲವನ್ನು ಕೂಡ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ಮಾಡ್ತೇವೆ ಇವತ್ತು ಮುಸ್ಲಿಂ ರಾಜೇಶ್ ಟ್ರಸ್ಟ್ಗೆ ಸ್ಥಳ ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು ನಾನು ಕೂಡ 4 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ ಶಂ ಶಾದಿ ಮಹಲ್ ಸಭೆ ಆದಾಗ ಒಂದು ಮಾತನ್ನು ಕೂಡ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೆ ಆದರೆ ಒಂದು ಸ್ಥಳವನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿವಿ ಆ ಸ್ಥಳ ಡಿಸ್ಪ್ಯೂಟ್ ಆಗಿ ದಾಖಲೆಗಳು ಆಗಲಿಲ್ಲ ಇವತ್ತು ನಾನು ನಿಮಗೆ ಹೇಳ್ತೇನೆ ನಿಮ್ಮ ಟ್ರಸ್ಟ್ನ ಮುಖಂಡರನ್ನು ಕರೆದು ಕೂರಿಸ್ಕೊಂಡು 2 ಸ್ಥಳಗಳನ್ನು ಅವರಿಗೆ ನಾನು ಗುರುತು ಮಾಡಿಕೊಡ್ತೇನೆ ಆ ಯಾವ ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿ ಅವರು ಕೇಳ್ತಾರೋ ಈ ಬಾರಿ ಖಂಡಿತವಾಗಲೂ ಕೂಡ 3 ತಿಂಗಳ ಒಳಗಡೆ ಅವರಿಗೆ ನಿವೇಶನ ಕೊಡುವ ಒಂದು ಕೆಲಸವನ್ನ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಯಾಕಂದ್ರೆ ಕಾಗಿ ಎಮ್ಮೆಲೆ ಹಾಕೋ ಬೋಲೆ ಚೆಲ್ಲೆಗಾದ್ರೆ ರಾಜ ಶಬಿ ಯಾದಿರೋಣ ತುಂಬಾ ಜುಮೇದಾರಿ ಯಾರು ತೀರ್ಮಾನೆ ಕಂದ ನಿಮ್ಗೆ ಸೈಟ್ ಜುಮ್ಮದಲ್ಲಿ ಜುಮ್ಮದೇ ತುಂಬ देखो ये जो मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूंसी का जो ट्रस्ट है बहुत सालों से जो गरीबों को साथ दे के बहुत सारा काम करके जा रही ये एवरी ईयर जो ग्रेजुएशन पोस्ट के बुला के एक हॉनर करके उनको एंकरेज दे लेके एंकरेज का मतलब एंकरेज दिए तो पढ़ने भी उसको हुमस आएगा वो सारा चीज़ कर लेके इट्स अ गुड ट्रस्ट रियली जो गरीब इनके लिए बहुत साथ दे लेके ऐसा ऐसा सभी 10-20 होना चाहिए जो आजकल हमारा इसमें बहुत गरीब है वो मिडिल क्लास पीपल है उन सभी आगे सामने लाने का है जो उन ट्रस्ट से बहुत सारे से पूछते थे एक जगह वाला बोल के ये बार उनको सैंक्शन कर दिया गया ये बार उनको जो जगह पूछ को है 2 जगह में हम ऑलरेडी मेरा माइंड में है उनको बुला के बातचीत करके जो पसंद करती वो देने के लिए हम तैयार है कुछ भवन होगा कुछ ऐसा फंक्शन चलना जो गरीब को छोटा बड़ा शादी चलना फंक्शन चलना उनके लिए फ्री में सर्विस करने के लिए वो जगह पूछते थे ये बार जरूर वो जगह हम सैंक्शन करते इसके बारे में बचत और जरा पैसा चाहिए तो भी पर्सनली वो थोड़ा हेल्प कर सकते हैं अभी पहले जो बचपन में देखते थे 15-20 साल का हवल बहुत कम गरीब बच्चे वो घर में क्या वो 5-10 साल हो गए तो पढ़ने भेजने भेजो
पंचर दुकान में बैठो, वो कमा के हाव बोल के बोलते थे, या जैसा नहीं जो माँ बाप वहाँ का पढ़े तभी मेरा बच्चा अच्छा पढ़ने का है, मेरा बच्चा ऑफिसर होने का है, वो दिल में रख के अच्छा पढ़ा दी। बच्चे भी पहले जो बैगा बच्चों को बहुत बाहर नहीं भेजते थे, वो एजुकेशन कम, हार 15-12 साल हो गए तो शादी कर देते। आजकल वो नई सिस्टम, आजकल पूरा बच्चे ग्रेजुएट तलक शादी को नहीं मानते, जो एजुकेशन रहते वो एजुकेशन कम्प्लीट ग्रेजुएट होने तक शादी को नहीं मानते। ऐसा अभी आजकल बहुत पूछे, एवरी ईयर कमिंग अबाउट द ग्रेजुएट्स रियली वेरी वेरी हैप्पी सब। ये हिजाब का एक इशू है वो भी, यह क्या हो गया, ये मोदी गवर्नमेंट बीजेपी गवर्नमेंट आने के बाद वो क्या ला गया, हिंदुत्व हिंदुत्व के पूरा आदमी को दिल खराब कर रहे हैं। जो समझते मुसलमान को ये बाहर वाला करके बोल को ये बुश करते वो नहीं चाहिए। क्यों बोले तो जो मुसलमान है आजकल ही नहीं इंडिया में आपको नहीं है, सालों से 200-300 ईयर से इधर ही पैदा हो, कोई इधर ही पैसे को पढ़ लेके हमारा साथ है, हमेशा साथ है। हम कल एक बात पूछते थे जो आरएस वाला बोलते थे, जो पंचर डालते हैं वो लोग ये करते हैं वो करते हैं, पूरा बोलते थे मान लेते। अच्छा आपके पास 10 करोड़ का कार है, अब शूट बूट पहन के आ रहे रास्ते में आ रहे, पंचर हो गए, कौन डालेगा आपका पंचर? आप कहा होता पंचर डालते क्या? नहीं, अब पैसा रहेगा, कौन काम करते है? मेरा वादा क्या, जो काम करते वो ड्यूटी है उनका, और ड्यूटी है कभी भी उनको किंडल नहीं करना, वो है तो साथ देना, उनको दिल को दुख नहीं करना। अस्सलाम वालेकुम, मैं ग्रेजुएट ट्रस्ट का नायब सदर हूँ। ये 17 साल पहले हम जब शुरुआत किए थे, चंद मेंबर 5-7 मेंबर मिल के हमारे सीनियर्स किए थे, जब 31-35 बच्चों को दे रहे थे। बाद ऐसे हम इसके एजुकेशन लिए वर्क करना शुरू किए और घरों में जाना बोलना और माँ बाप को, क्योंकि एजुकेशन नहीं बोल के कोशिश के साथ ऐसे ही करते करते रहे। अब अल्लाह के फजल से लास्ट ईयर 230 बच्चों को दिए, ग्रेजुएट्स SSLC PUC डिप्लोमास और प्रोफेशनल्स को। ये साल कोविड की वजह से करने का इरादा ही नहीं था, फिर चंद ग्रेजुएट्स बच्चे हमारे से ये किए कि भैया सिलसिले को कायम रखो क्योंकि आपको स्टॉप नहीं करना बोल के, फिर हम लोग एक मीटिंग किए। मीटिंग करने के बाद सोचे SSLC का तो शार्टली एग्ज़ाम हुआ, PUC का तो एग्ज़ाम ही नहीं हुआ, तो वो दोनों को हम ये साल नहीं दे सके और ये साल सिर्फ ग्रेजुएट्स और PGs और प्रोफेशनल्स को दिए ही। माशाल्लाह अभी 65 बच्चों को हम दिए, इंशाल्लाह आइंदा साल सेम जो पहले जैसा करेंगे। हमें उम्मीद है कि 200-300 बच्चे शायद प्राइजेस लेंगे और ये हमारी जो कोशिश से बच्चे ज़्यादा पढ़ना और लिखने वाले हमारे मुसलमानों में रोजन आके है और हम इनकी कोशिश भी कर रहे हैं। और साथ साथ एक बार हमारे चंद ऐसे इंडस्ट्रियलिस्ट को भी बुला के प्रोग्राम किए हैं, वो उनको अश्योर किए हैं कि उनको कुछ अपॉइंटमेंट्स के लिए भी कुछ इसके लिए वर्क करेंगे। इंशाल्लाह ये होने से अच्छा बंगार बैठ के और पूरे ताल्लुक़ के जो मुस्लिम्स के लिए अच्छा रहेगा। आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद फयाज़ अहमद है, मैं अभी इस ट्रस्ट का नायब सदर हूँ।
मरतबा SLC और PSC के बच्चों को हम हानर कर नहीं पाए क्योंकि उनके इम्तहानात नहीं हुए थे, डायरेक्ट ऐसे ही प्रमोट कर दिया गया था उन्हें। तो माशाल्लाह डिग्री पोस्ट ग्रेजुएट एक डॉक्टर भी हैं हमारे पास इस मरतबा, MSc के बच्चे हैं, MCOM के बच्चे हैं, MBA के हैं, सबको टोटल 60 बच्चों को इस मरतबा हानर किया हुआ है। और इसमें माशाल्लाह बाहर से मेहमान भी आए हुए हैं, अमेरिका से हमारे लोकल MLA भी आए हुए थे। इंशाल्लाह एक ही मकसद है हमारा कि बच्चों को मोटिवेशन मिले इंशाल्लाह, बच्चे आगे बढ़े जी तरक्की हो रही है जी माशाल्लाह, बिल्कुल तरक्की हो रही है। जो बच्चे PUC में 60-70% थे माशाल्लाह डिस्टिंक्शन डिग्री में हाई डिस्टिंक्शन में नज़र आ रहे हैं बच्चे माशाल्लाह, बहुत खुशी होती है देखकर इसका। जी मेरा नाम मुजाहिद खान है, मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ ट्रस्ट का। सी वी हियर एट मुस्लिम ग्रेजुएट ट्रस्ट बंगारपेट, दिस टाइम ड्यू टू द पैंडमिक we have curtailed our prize distribution to the degree students, especially the professionals who have done engineering and medicine and any other branch of degree. So our main idea is to give them exposure to the outside world. After getting educated, after having their degree, the students have to come up in life and they have to work in almost all parts of the world. The people, the students who have been brought up from Bangarpet, those persons now they are excelling in outside world, in USA, like our Dr. Akram Sayed. So we have brought the inputs from them, and they have educated our students, they have motivated our students, and now our students are equipped to face the world in a brighter way. Sayyed Husseini, AGM BESCOM, I am a trustee of Muslim Graduate Trust. Thank you. मेरा नाम हसीबा कौसर है और मैंने इंजीनियरिंग किया है, मैंने IBM बंगारपेट से ही मैंने अपना PUC तक एजुकेशन किया है। और बंगारपेट में जो IBM स्कूल है, वो उस स्कूल में जो प्रिंसिपल टीचर्स हैं सब इतना इंकरेज करते हैं, जो ये फंक्शन है मुस्लिम ग्रेजुएट्स फंक्शन है, इस फंक्शन को देख के हर स्टूडेंट को इनक्रेजमेंट मिलता है, हर स्टूडेंट को मोटिवेशन मिलता है कि हमें भी वो प्राइज़ मिलना चाहिए, हमें भी US जाना है, हमें भी जो चीफ गेस्ट आए हैं उनको देखकर हमें एक इनक्रेजमेंट जैसा होता है कि हम लोग भी US को जाना है, हमें भी बड़ा बनना है, ये सब इनक्रेजमेंट मिलता है ये थ्रू दिस फंक्शन। मेरा परसेंटेज रहा है 75% इन मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, मैंने अपना इंजीनियरिंग MVJ कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग व्हाइटफील्ड में किया है, मेरा 4 साल वहाँ पे गुजरा है। बहुत खुशी हुई इस फंक्शन को देख के, बहुत इंकरेजमेंट मिलती है कि हमें भी अच्छे परसेंटेज से अच्छे परसेंटेज आना है और हमें भी वो मेडल चाहिए, हमें भी वो सर्टिफिकेट चाहिए, इसलिए बहुत ज़्यादा मोटिवेशन और इंकरेजमेंट मिलता है। रहमतुल्लाहि व बरकातहू, मुझे आज बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है इस बात के लिए कि मुझे आज ये अवार्ड मिला। ये अवार्ड के असली हकदार तो बेशक मेरे पेरेंट्स ही हैं, पेरेंट्स के बाद जो मेरे लेक्चरर्स हैं, मेरे स्टाफ, मतलब मेरे जो कॉलेज के मेम्बर्स हैं सब, मेरे टीचर्स, लेक्चरर्स, पूरा क्रेडिट उन्हीं को जाता है। और मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो हमारे स्पॉन्सर्स हैं, अकरम सैयद साहब और उनके मिसेज जो हैं, उन्होंने इतना खूबसूरत सा अवार्ड हमें दिया। और बंगारपेट में ये जो सब कुछ चलता है, ग्रेजुएशन ट्रस्ट, इससे बहुत लोगों को एक उम्मीद मिलती है कि वो आगे जाकर पढ़े, कुछ हासिल करे, कुछ बने। मैं खुद BCOM स्टूडेंट हूँ और मैंने बचपन से, फ्रॉम द फर्स्ट स्टैंडर्ड, आई वॉज अ स्टूडेंट ऑफ IBM एजुकेशन सोसाइटी। और मुझे बहुत ज़्यादा प्राउड फील होता है कि मैं बचपन से IBM में ही पढ़ती थी और मैंने BCOM भी मेरा IBM से ही किया है और मुझे 89% भी मिले हैं BCOM में। और ये सब मेरे लेक्चरर्स की वजह से ही हुआ है, मेरे लेक्चरर्स, मेरे प्रिंसिपल सर, थैंक इस मीडिया की ज़रिए से मैं सबको थैंक यू कहना चाहती हूँ। थैंक यू। मेरा नाम आलिया असलम पाशा। वालेकुम, माई नेम इज़ मकसूद अहमद एंड आई हैव कम्प्लीटेड माई MBA इन HR एंड मार्केटिंग फ्रॉम प्रेसिडेंसी कॉलेज दक्षिण बैंगलोर। इट्स बीन वेरी गुड टू रिसीव दिस अवार्ड। आई हैव बीन फैसिलिटेटेड विद दिस अवार्ड फॉर द 4th टाइम कंटिन्यूसली, दैट इज़ माई 10th, माई PUC इन, आई हैव बीन फैसिलिटेटेड इन इंजीनियरिंग एंड दिस इज़ द 4th time I have been facilitated for my MBA. It's been very good to receive this award and I am feeling very proud and thanks to my parents. Assalamu alaikum, mera naam Akram Sayed hai, main Bangarpet se taluq rakhta hu, America mein raha hu, meri rehaish America mein hai, har saal 2 ya 3 waqt aata hu, mera business hai yahan,
लेकिन मुझे एजुकेशन से बहुत, मैं स्मॉल टाउन से आता हूँ बंगारपेट से, और व्हाट गॉट मी इज एजुकेशन, बिकॉज ऑफ एजुकेशन इज आई हैव अ मास्टर्स डिग्री फ्रॉम US एंड आई रन फ्यू कंपनीज, आई एम एन एंटरप्रेन्योर। मेरा मैसेज यही होगा बच्चों को कि तालीम, तरबियत और महारत के, इसके बारे में मैं मेरी तकरीर में भी यही बात किया था कि तालीम का होना बहुत बहुत इम्पोर्टेंट, साथ साथ तरबियत एंड महारत, स्किल डेवलपमेंट। सो यू कैनॉट कॉम्प्रोमाइज तालीम, बेसिक तालीम। इसीलिए मैं जुड़ा हुआ हूँ इस मुहिम में जो मुस्लिम ग्रेजुएट एसोसिएशन है, जो फेलिसिटेट करता है एवरी ईयर मुस्लिम ग्रेजुएट्स को। इस मुहिम में जुड़ा हुआ हूँ मैं, पिछले साल भी था, इस साल भी आया हूँ, इंशाल्लाह आगे भी आऊँगा। मैं यही बता रहा था कि हमारे होम में दी कॉलेज अटेंडेंस रेट 3% है, नेशनल की बात करो, बंगारपेट बेहतर है और हमें होना चाहिए डबल डिजिट में। तो इसी मुहिम में जुड़े हुए हैं इंशाल्लाह, यही हमारा मिशन है, एजुकेशन का मिशन है, तालीम का मैसेज है। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयद नजमुद्दीन हूँ, ग्रेजुएट मुस्लिम ग्रेजुएट एसोसिएशन जो है, पहले एसोसिएशन थी अब ट्रस्ट हो गई है, तो उसका सदर हूँ मैं। हमारी एक तमन्ना है कि तालीम जहाँ पे हो, जहाँ पे होना चाहिए, उसको आम करने की कोशिश करें। हमारे ख़ासकर हमारी मिल्लत इस्लामिया में जो है वो तालीम की बहुत कमी है। हमसे जो हो सके, जितना हो सके, जैसे हो सके, उस तरफ हमें आगे बढ़ें, तो यही हमारा मंशा है। अल्हम्दुलिल्लाह आजकल वो पिछला ज़माना गया कि मुसलमान तालीम से बिल्कुल दूर थे, अब माशाल्लाह किसी हद तक एक उजागर कहते ना उसको, तो उस तरह से एक जोश आया है, उमंग आया है, और लोगों की ख्वाहिशें भी बड़ी हैं, कोशिश भी कर रहे हैं। अलबत्ता एक मेरा मैसेज ये है कि सिर्फ तालीम से काम नहीं चलता, उससे कहीं ज़्यादा अखलाक चाहिए, और अखलाक और तालीम दोनों को अगर एक जा करना है तो दीन है, तो दीन की तरफ ज़्यादा तवज्जह दें। चाहे तालीम और हुनूर अपनी जगह हैं, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा रगबत हम लोगों की, इस वास्ते कि मैं लायर हूँ, मुझे मालूम है कि कितने मसाइल हमारे सामने, ये सब तालीम की कमी एक तरफ और दूसरी तरफ दीन से दूरी का नतीजा है। मैं आखिर में ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह मियाँ हर इंसान को, और बिल्कुल हर मुसलमान को तालीम का शौक़ अदा करे, इसकी जिद्दोजहद करने की तौफीक अदा करे, और सबको जन्नत के लायक बना दे, बस इतना। हमारे स्कूल में जो है पहली लैंग्वेज उर्दू रखे थे, सेकेंड लैंग्वेज इंग्लिश, थर्ड लैंग्वेज कन्नड़ थी। लेकिन इससे नुकसान क्या होता है कि अगर थर्ड लैंग्वेज कन्नड़ रखे तो फिर भी गवर्नमेंट जॉब मिला तो और उसमें है ना एग्ज़ाम लिखना पड़ता है, इम्तहान देना पड़ता है। इसलिए हमारी कोशिश फर्स्ट लैंग्वेज इंग्लिश, सेकेंड लैंग्वेज कन्नड़, थर्ड लैंग्वेज उर्दू की थी, लेकिन उर्दू थर्ड लैंग्वेज कहीं पर भी नहीं थे। इसके पीछे अल्लाह के फजल से राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, हक़ इत्तला'आत के मुताबिक कोशिश की गई, और अल्लाह के फजल से थर्ड लैंग्वेज के बुक भी छप गए, और हमारी IBM स्कूल में 10 साल से उर्दू थर्ड लैंग्वेज पढ़ाई जा रही है। और मैं एक डाउट है उर्दू दान तबके में, क्या है उर्दू हमें इंग्लिश मीडियम, कन्नड़ मीडियम या किसी मीडियम में पढ़े, उर्दू हम नहीं पढ़ सकते। ये जो डाउट है, जो चीज़ है, वो बेकार की है। उर्दू दान बच्चे कहीं भी पढ़े, वहाँ पर वो उर्दू एज ए थर्ड लैंग्वेज पढ़ सकते हैं। इसलिए उर्दू की किताब, निसाबी किताबें गवर्नमेंट ने मुहैया की हैं। मैं उर्दू दान तबके को ये गुजारिश करता हूँ कि आखिर दर्जा उर्दू को तीसरी जबान के तक पढ़ाया जाए, एक सब्जेक्ट के तहत, यानी एक मजमून के तहत। और मैं सब पूरे उर्दू दान तबके वालों से गुजारिश करता हूँ कि हर स्कूल में जहाँ पर भी उर्दू दान बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं, उनको उर्दू पढ़ाने की कोशिश की जाए। अगर ऐसा करें तो इंशाल्लाह उर्दू ज़बान का, ये उर्दू ज़बान को बचा सकते हैं और आगे बढ़ा सकते हैं।